वेलकम टू माय ब्लॉग गाइस। आज हम जा रहे हैं शिरडी घूमने के लिए, तो चलिए आपको भी साथ लेके जाते हैं। गाइस व्हाट्सअप, मैं पवन। अभी हम लोग आ चुके हैं अपने डेस्टिनेशन में। एंड देन एक इंपॉर्टेंट चीज़ दिखाता हूँ आप लोगों को। ये एक्चुअल में मेरा फ्रेंड है। हे भाई, हाय। एक्चुअल में बंदा ये इस बाइक पे आया और इसका मैं आपको दिखाता हूँ क्या हुआ है इनका। पीछे मुड़ भाई, रहने देना पीछे मुड़ ना। मुड़ तो सही। दिख रहे हो क्या? दिख रहा है आपको? 250 किलोमीटर खाली इस पे बैठ के आए हैं, तो ये पूरा हालत ख़राब हो गया। गाड़ी का तो हालत ख़राब ही हो चुका है, दोनों गाड़ी की, और गाड़ी चलाने वाले की और गाड़ी की। बोलना भाई, उठ जा मेरे भाई, बाहर नीचे छोड़ जा लोग, मत सो जाना। चूत मारे वाले ने उधर रुका के रखा होगा। चलो बेटा आ जा। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? तो हम फाइनली जा रहे हैं साईं बाबा का दर्शन करने के लिए। गुलशन चल।
ये साला इससे नहीं उठेगा। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। ए गुलशन, ये क्या हुआ? मैं बैठू कार में क्या ना हवा गाड़ी चला रहा था ना, तो हवा इतना फास्ट आ रहा था ना, क्या रियल में ये स्पीड में गाड़ी भगा रहा था, उतना में पड़ गया पूरा। देख रहा था ब्लाउज बन उसका कैप किधर गया? कैप पीछे ही होगा। घूम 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 नहीं बोल रहा है, घूम बोल रहा है। पीछे देख ले, पीछे घूम रहे, पीछे वाला घूम जा। ये क्या हुआ? पीछे गंदा हो गया। ए दिखा दिखा